सो हे गाइस, अगर आपके भी फ़ोन में कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है कि वीडियो चल रहा है लेकिन आवाज़ उसका नहीं आ रहा है, तो चलो मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको इसको ठीक कर सकते हो। देखो, इसको ठीक करने के लिए आपको 3 ठो स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कैसे आप इसको ठीक कर सकते हो। देखो, उससे पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। देखो, उसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपल सा आपके फ़ोन में पावर बटन तो होगा ही, बस आपको अपने फ़ोन के पावर बटन को कुछ सेकंड के लिए प्रेस करके रखना है, ठीक है। हम अपने पावर बटन को कुछ सेकंड के लिए यहाँ पे प्रेस करके रखते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए प्रेस करके रखोगे, रखने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। देखो, अब आपको क्या करना हो, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो, ये हम रीस्टार्ट करना चाहेंगे तो हम ऊपर के लिए स्क्रॉल करेंगे, ठीक है। आपके फ़ोन में हो सकता है इस तरह का इंटरफेस नहीं शो कर रहा हो, कुछ और इंटरफेस शो कर रहा हो, लेकिन आपके फ़ोन में रीस्टार्ट का ऑप्शन होगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। रीस्टार्ट जैसे ही करोगे, करने से आपका यहाँ पे साउंडिंग जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो जाएगा, लेकिन हमेशा के लिए ठीक नहीं होगा, परमानेंट यहाँ पे ठीक नहीं होगा, फिर से ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा। अगर आप चाहते हो इसको हमेशा के लिए परमानेंटली ठीक करना, तो देखो उसके लिए सिंपल सा आपको क्या करना होगा, आपके फ़ोन में सेटिंग तो होगा ही, बस आपको अपने फ़ोन में यहाँ पे सेटिंग को कर लेना है ओपन, ठीक है। तो हम यहाँ पे अपने फ़ोन में यहाँ पे सेटिंग को कर लेते हैं ओपन। तो जैसे आप यहाँ पे सेटिंग को ओपन करोगे, ओपन करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना होगा, आपको सबसे नीचे चले जाना है। नीचे जाओगे, जैसे नीचे जाने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, तो यहाँ पे देखो एडिशनल सेटिंग्स का बटन आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, बस आपको एडिशनल सेटिंग्स के बटन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स के बटन पर क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स के बटन पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। तो अब देखो आपको क्या करना है, थोड़ा सा ऊपर के लिए स्क्रॉल करना है। ऊपर के लिए जैसे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ आप देखो बैकअप एंड रीसेट का बटन आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, बस आपको बैकअप एंड रीसेट के बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट के बटन पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट के बटन पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको क्या करना है, देखो रीसेट फ़ोन का बटन आपको शो कर रहा होगा, बस आपको रीसेट फ़ोन के बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, तो यहाँ आप देख सकते हो रीसेट ऑल सेटिंग का बटन आपको शो कर रहा होगा, बस आपको रीसेट ऑल सेटिंग बटन पे क्लिक कर देना है। देखो, हो सकता है आपके फ़ोन में इस तरह का इंटरफेस नहीं शो कर रहा होगा, जैसे जैसे मैं क्लिक किया हूँ जहाँ पे मेरे को सेटिंग मिला है। आपके फ़ोन हो सकता है दूसरा कंपनी का फ़ोन हो, सैमसंग हो सकता है, ओप्पो हो सकता है, दूसरा कंपनी कोई फ़ोन होगा। देखो, उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है, क्या सर्च करना है, रीसेट, ठीक है। तो यहाँ पे रीसेट लिख देते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, ऑल सेटिंग, यहाँ पे रीसेट ऑल लिख लेना, उसके बाद सेटिंग आपको यहाँ पे सर्च कर लेना। देखो यहाँ पे मैं यहाँ पे जैसे SETT यहाँ पे देखता हूँ सेटिंग, जैसे ही लिखता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आ चुका है। देखो रीसेट ऑल सेटिंग का बटन यहाँ पे आ चुका है, तो बस आपको रीसेट ऑल सेटिंग के बटन पे क्लिक कर देना है। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। तो अब देखो आपको क्या करना है, रीसेट ऑल सेटिंग के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके फ़ोन का जो भी पासवर्ड है, ठीक है, स्क्रीन लॉक है, उसको आपको यहाँ पे दे देना है। उसके बाद यहाँ पे कन्फर्म पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कन्फर्म पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आओगे, तो यहाँ देखो रीसेट ऑल सेटिंग का बटन आपको शो कर रहा होगा, बस आपको अपने फ़ोन को रीसेट ऑल सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। देखो ये प्रॉब्लम क्यों आता है, देखो हम यहाँ पे रीसेट ऑल सेटिंग पर नहीं क्लिक करेंगे, क्योंकि हमारा ये जो स्क्रीन रिकॉर्डर है, ठीक है, ये हमारा जो है ना ऑफ हो जाएगा, इसलिए हम यहाँ पे रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक नहीं करेंगे। लेकिन आप जैसे ही रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपका प्रॉब्लम यहाँ पे हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा, ठीक है। देखो मैं आपको बताता हूँ ये प्रॉब्लम होता क्यों है। कभी कभी क्या होता है कि आप कोई भी सेटिंग को ऑन करें तो और आपको पता नहीं चलता है, ठीक है, इससे ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है। आप जैसे ही रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अब देखो मैं आपको बताता हूँ तीसरा स्टेप क्या है। देखो तीसरा स्टेप के लिए आपको सिंपल सा आपको यहाँ पे आपको क्या करना होगा, देखो आपको अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को कर लेना है ओपन, ठीक है। तो हम अपने फ़ोन में यहाँ देखो क्रोम ब्राउज़र को करते हैं ओपन, ठीक है। ये स्टेप करना आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। देन ओपन करने के बाद अब देखो यहाँ पे सर्च आइकन आपको शो कर रहा होगा, बस आपको सर्च आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है फिक्स माई स्पीकर, ठीक है, FIX, उसके बाद 2MY, उसके बाद स्पीकर, ठीक है, SPE, ठीक है, SPEAKER, ठीक है, स्पीकर आपको लिख के सर्च करना है, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं फिक्स माई स्पीकर लिखा हूँ। उसके बाद अब आपको क्या करना होगा, यहाँ से आपको सर्च कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप फिक्स माई स्पीकर लिख के सर्च करोगे, सर्च करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना होगा, यहाँ देखो फिक्स माई स्पीकर का बटन आपको शो कर रहा होगा, बस आपको फिक्स माई स्पीकर के बटन पर क्लिक कर देना है। लिंक शो कर रहा होगा, लिंक पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। तो अब देखो आपको क्या करना होगा,
ये इस तरह का इंटरफेस तो कर रहा होगा, बस आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो इस पर जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करने से आपको एक आवाज़ तो करेगा, सॉरी आवाज़ सुनाई देगी, ठीक है। देखो मैं आपको बताता हूँ, ये सुनाता हूँ वो आवाज़ किस तरह का सुनाई देगा, ठीक है। मैं इस पर एक बार क्लिक करता हूँ, कुछ इस तरह का या कुछ इस तरह का आवाज़ आपको शो कर रहा होगा, ठीक है। तो देखो अगर देखो अब आपको क्या करना होगा, इस पर क्लिक करके, ठीक है, आपको 2 मिनट तक आपको फुल स्पीकर इसको जो वॉल्यूम को पूरा ऑल पे ओके पे क्लिक करके इस वॉल्यूम को पूरा कर देना है, ठीक है। पूरा करके इसको आपको सुनना है। इससे होगा क्या, आपके स्पीकर में जो डस्ट होगा, ठीक है, वो सभी यहाँ पे निकल जाएगा, या फिर पानी आपके फ़ोन के स्पीकर में गया होगा तो वो सभी पानी सब यहाँ पे निकल जाएगा। बस आपको इस पर क्लिक करके इस सॉन्ग को आपको यहाँ पे 2 मिनट तक आपको चलाकर छोड़ देना है, ठीक है। तो जैसे आप 2 मिनट चलाकर छोड़ोगे, आपका स्पीकर यहाँ पे नया हो जाएगा, इसमें जितना भी डस्ट घुसा होगा, ठीक है, वो सभी निकल जाएगा, और आपका पानी भी अगर स्पीकर में गया होगा वो सभी यहाँ पे निकल जाएगा, ठीक है। तो बस इतना ही था, इतना स्टेप आपको कर लो, ठीक है, अपने फ़ोन में, ठीक है। तो बस आपको आपका फ़ोन का स्पीकर ठीक हो जाएगा, हमेशा के लिए परमानेंटली यहाँ पे ठीक हो जाएगा। अब फिर से अगर आप कभी भी मिस्टेक से अगर ये प्रॉब्लम आएगा तो आपको जैसे 3 स्टेप मैं आपको बताया हूँ, बस आपको ये स्टेप को आपको फॉलो कर लेना है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हो। तो आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया अभी तक तो इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना, ठीक है। तो मिलते हैं कोई और वीडियो में, तब तक के लिए बाय, स्वस्थ रहो, मस्त रहो।